मैंने अपनी पत्नी के गहने बेच दिए, लोगों से उधार लिया, फिर भी अपने बेटे की जान नहीं बचा पाया। ये सारे लफ्ज हैं प्रकाश यदुवंशी के, जिनका एक लौता बेटा चला गया सिर्फ इस वजह से क्योंकि उसे दी गई प्रिस्क्राइब्ड कफ सिरप में जहर था। हाय एवरीवन, वेलकम और वेलकम बैक टू व्हाट द फैक्ट्स वंस अगेन। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मध्य प्रदेश के बारे में। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में एक बहुत बड़ी घटना हुई है। जी हाँ, अभी तक टोटल 11 बच्चों की मौत उस घटना में हो चुकी है। रीजन सिर्फ एक कफ सिरप। जी हाँ, नॉर्मली हम कभी भी हमें सर्दी जुकाम होता है, हम डॉक्टर के पास जाते हैं, हमारे पेरेंट्स डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर हमें एक कोल्ड सिरप प्रिस्क्राइब करते हैं और हम बिना किसी जांच के कि उस कफ सिरप में या उस कोल्ड सिरप में किस तरह के हार्मफुल केमिकल्स हैं या फिर नॉर्मल केमिकल्स हैं, हम ये नहीं देखते हैं। और उसी वजह से मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में एक कफ सिरप की वजह से 11 बच्चों की मौत हो चुकी है। जी हाँ, मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले में 11 बच्चों की मौत के मामले में 4 अक्टूबर की रात बड़ी कार्रवाई हुई। प्रशासन ने डॉक्टर प्रवीण सोनी को गिरफ्तार कर लिया है। ये सब कुछ शुरू हुआ अगस्त एंड और सितंबर के बीच में, जब बच्चों को नॉर्मल सर्दी और जुकाम के लिए इस कफ सिरप को दिया गया। डॉक्टर प्रवीण सोनी जो मध्य प्रदेश के ही क्लिनिक में अपना डॉक्टर वर्क जो कर रहे थे, उनके द्वारा प्रिस्क्राइब्ड, उनके द्वारा लिखी गई उस कफ सिरप की वजह से अभी तक मध्य प्रदेश में 11 बच्चों की मौत हो चुकी है। डॉक्टर प्रवीण सोनी ने जब ये दवाई बच्चों को प्रेस्क्राइब की, उसके कुछ दिनों बाद बच्चों की तबीयत बहुत ज्यादा खराब होने लगी। हालांकि हम जब डॉक्टर के पास जाते हैं उसके बाद हम उम्मीद करते हैं कि हमारी जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो सॉल्व होंगी, लेकिन नहीं, इस केस में ऐसा नहीं हुआ। बच्चों की तबीयत और ज्यादा बिगड़ने लगी और रिजल्ट बच्चों की मौत हो गई। जो ये कफ सिरप पीने के बाद बच्चों ने सिम्टम्स देखे, उसमें से बहुत कॉमन से सिम्टम्स वो ये थे। नंबर 1, यूरिन ना आना। सेकंड, किडनी फेल हो जाना। और थर्ड, बहुत सारे बच्चों की मौत हुई, जिसमें से जो टोटल नंबर्स अभी तक सामने आए हैं, मध्य प्रदेश में अभी तक उस कफ सिरप की वजह से 11 बच्चों की मौत हो चुकी है। मध्य प्रदेश के अलग अलग एरियाज में इन बच्चों की डेथ्स की देखी गई है, जिसमें से परसिया में 11, छिंदवाड़ा में 2 और इसके अलावा चुड़ाई से 1 बच्चे की जो है ये कोल्ड सिरप के बाद से जो सिम्टम्स हैं वो देखे गए हैं। अब इस तरह से कफ सिरप की वजह से बच्चों की मौत हो जाना एक बहुत बड़ी घटना है, क्योंकि हम नॉर्मली डॉक्टर प्रेस्क्राइब चीजों के ऊपर इतना ज्यादा ट्रस्ट करते हैं कि हम जो हार्मफुल केमिकल्स या फिर जो भी हार्मफुल चीजें उन दवाइयों में यूज हुई होती हैं, हम कभी भी उनके ऊपर ध्यान नहीं देते हैं। और इसीलिए जब इस दवाई का जो ये कफ सिरप था, इसका जब लैब टेस्ट करवाया गया तो इसमें पाया गया एक हार्मफुल केमिकल जिसका नाम है डाई इथाइलिन ग्लाइकोल। अब क्वेश्चन ये है कि जो डाई इथाइलिन ग्लाइकोल है ये क्यों दवाई में डाला गया, ये किस तरह का केमिकल है, कहाँ इसका यूज किया जाता है और नॉर्मल ह्यूमन बॉडी के लिए इसको क्या क्या जो है इसके हार्मफुल इफेक्ट्स हो सकते हैं। तो सबसे पहले समझते हैं कि ये डाई इथाइलिन ग्लाइकोल एक्चुअली में है क्या। तो ये डाई इथाइलिन ग्लाइकोल एक इंडस्ट्रियल केमिकल है जिसका यूज होता है नंबर 1, ब्रेक ऑयल बनाने में। सेकंड, एक एंटी फ्रीज सिचुएशन में। फॉर एग्जांपल, अगर हम कभी अपनी गाड़ी को जो है किसी ठंडी जगह पे लेके जाते हैं, तो अगर इंजन जो है हमारा जाम ना हो सके, उसके लिए भी जो है इस डाई इथाइलिन ग्लाइकोल केमिकल का यूज किया जाता है। और इसके अलावा पेंट, पॉलिश और ऐसे बहुत सारे केमिकल इंडस्ट्रीज में भी इस केमिकल का जो है वो यूज किया जाता है। अब कहा जाता है कि ह्यूमन बॉडी के लिए ये बहुत ही ज्यादा जहरीला होता है। अगर इंसान इसे पी लेगा तो किडनीज फेल होने का भी डर रहता है और इवन डेथ्स भी हो सकती हैं। जी हाँ, तो क्लियरली मेंशन्ड है या क्लियरली इंफॉर्मेशन अवेलेबल है इस केमिकल के बारे में। ऐसा नहीं है कि ये एक अननोन केमिकल है, इसके एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस हमें नहीं पता है। तब भी डाई इथाइलिन ग्लाइकोल जैसा एक हार्मफुल केमिकल कफ सिरप्स में यूज किया गया। कफ सिरप एक नॉर्मल हाउसेज में, नॉर्मल डेली यूजेस में बच्चों को दिया जाता है। सर्दी जुकाम एक बहुत कॉमन बीमारी है जिसमें कफ सिरप दिया जाता है डॉक्टर्स के द्वारा, लेकिन कफ सिरप में भी ऐसे हार्मफुल केमिकल्स पाए जा रहे हैं जिसकी वजह से अभी तक मध्य प्रदेश में इतनी सारी डेथ रेट्स जो है वो देखा गया है। इसके बाद सवाल उठता है इन सिरप्स को बनाने वाली फार्मास्यूटिकल्स कंपनीज के ऊपर। ये जो हार्मफुल
कफ सिरप बनाया गया था, ये बनाया गया था श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स के द्वारा, जो कि एक तमिलनाडु बेस्ड जो कंपनी है, जो कांचीपुरम में अपना वर्क करती है। कंपनी पर जो ये श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स है, इस कंपनी के ऊपर अभी तक केस दर्ज कर लिया गया है। आगे की जांच इस कंपनी के ऊपर चल रही है और इस कंपनी की बाकी जितनी भी दवाइयां हैं उनको भी सीज कर दिया गया है और हर जगह पे इंफॉर्मेशन ये प्रोवाइड कर दी है कि इस तरह के कफ सिरप्स को किसी भी नॉर्मल ह्यूमन को या फिर किसी भी मरीज को जो है प्रिस्क्राइब नहीं किया जाएगा। जो ये डेथ्स हुई है ये सिर्फ एक नंबर्स ही नहीं है, बल्कि इनके पीछे छुपी है बहुत ज्यादा इमोशनल स्टोरीज। ऋषिका जो कि एक 5 साल की फार्मर की बेटी थी, उनकी बेटी को नॉर्मली खांसी बुखार था। नॉर्मली वो अपनी बेटी को नजदीकी अस्पताल लेके गए, वहां पे वही कफ सिरप डॉक्टर ने उसको प्रेस्क्राइब किया, लेकिन उसके बाद ऋषिका की तबीयत ठीक होने की जगह बहुत ज्यादा बिगड़ गई। उसके बाद ऑल नाइट उसने वॉमिट किया। नेक्स्ट मॉर्निंग उसकी फैमिली जो है फिर से उसको डॉक्टर के पास लेके गई। डॉक्टर ने फिर से उसको बहुत सारे इंजेक्शंस दिए, लेकिन ऋषिका की तबीयत नहीं ठीक हुई। उसके बाद उसकी कंडीशन और ज्यादा बिगड़ती गई। इवन उसके पेरेंट्स ने ये भी कहा है कि वो ये तक भूल चुकी थी कि उसके पेरेंट्स कौन है। जी हाँ, वो अपने पेरेंट्स को नहीं पहचान रही थी। ये सारा का सारा उसके फादर ने एक स्टेटमेंट में कहा है। उसके बाद उसको एक नेक्स्ट फर्दर ट्रीटमेंट के लिए उस बच्चे को नागपुर ले गए उसके पेरेंट्स। एक सिंगल डायलिसिस का सेशन जो है 60,000 उनको कॉस्ट कर रहा था प्राइवेट क्लिनिक में, जो उन्होंने सितंबर 2 से शुरू किया था। लेकिन उसके बाद सितंबर 16 को वो जो फार्मर फैमिली थी वो पैसों की रन आउट हो चुके थे। वो पैसों से उनके पास और ज्यादा पैसे नहीं थे ऋषिका का डायलिसिस करवाने के लिए, क्योंकि एक नॉर्मल फैमिली जब एक फार्मर एक फैमिली होती है तो उनके पास नहीं की कंडीशन होती है कि वो एक दिन का 60,000 डायलिसिस के लिए जो है वो कर सके। लेकिन फिर भी उन्होंने 1 सितंबर से 16 सितंबर तक ऋषिका के डायलिसिस के लिए पेमेंट्स की, एक होप में कि वो अपनी बच्ची की जान बचा सकें। लेकिन उसके बाद भी ऋषिका की जान नहीं बचाई गई। 16 सितंबर को उनको अपनी बेटे को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज करना पड़ा मजबूरन, क्योंकि उनके पास डायलिसिस के और पैसे नहीं थे। और उसके 10 मिनट बाद ही ऋषिका ने अपनी फादर की ही बाजुओं में दम तोड़ दिया। और ये सब कुछ हुआ है सिर्फ एक गलती, एक फार्मास्यूटिकल कंपनी की गलती की वजह से, जिन्होंने अपनी कफ सिरप में ऐसे हार्मफुल इंग्रेडिएंट्स का, ऐसे हार्मफुल केमिकल्स का यूज किया है। इस घटना के बाद से मध्य प्रदेश, केरला और ऐसे बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट्स हैं, स्टेट्स हैं, जिन्होंने इस कोल्ड ड्रिफ्ट कफ सिरप को जो है बैन कर दिया है अपने अपने एरिया से। सरकार ने स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम जो है वो बना दी है। इस पूरे मामले के ऊपर जांच की जाएगी मध्य प्रदेश में कि क्यों फार्मास्यूटिकल कंपनीज ने इस हार्मफुल केमिकल का यूज किया कफ सिरप्स में, जो कि ह्यूमंस को दिया जाता है। फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी के ऊपर बिल्कुल बैन लगा दिया गया है। जितनी भी दवाइयां उस कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चर की जाती थी, उन सारी की सारी दवाइयों के ऊपर जो है बैन लगा दिया गया है। लेकिन ये सिर्फ एक फार्मास्यूटिकल कंपनी है जिसके इस प्रोडक्ट के बारे में हमें रिसेंटली जो है पता लगा है। जब ये सारी ट्रेजेडीज, ये सारी डेथ्स हुई मध्य प्रदेश में, तब ये सामने आया है। लेकिन नॉर्मल डेज में भी हम ऐसे बहुत सारी मेडिसिन को कंज्यूम करते हैं। हम मेडिसिन को सोचते हैं ये हमारी हेल्थ को ठीक करने के लिए बनी है, लेकिन डॉक्टर्स प्रिस्क्राइब कर देते हैं। इवन डॉक्टर्स भी नहीं देखते हैं कि इस मेडिसिन में जो है इतना हार्मफुल केमिकल जो है वो प्रेजेंट है, या फिर जो कंपनीज हैं वो मेंशन ही नहीं करती हैं लेबल्स के ऊपर कि इस मेडिसिन में पर्टिकुलरली जो है ये केमिकल यूज किया गया है। तो नेक्स्ट टाइम whenever you are prescribing, a doctor is prescribing you a medicine, check it, ऑनलाइन चेक करो। उसमें जितने भी केमिकल्स हैं, जितने भी सॉल्ट्स हैं, सब कुछ ऑनलाइन चेक करो। क्या ये एक ह्यूमन बॉडी के लिए ठीक है, या फिर ये भी कफ सिरप की तरह ह्यूमन बॉडी के लिए बहुत ज्यादा हार्मफुल है। और हम नहीं चाहते हैं कि मध्य प्रदेश जैसा केस किसी भी और स्टेट में हो, या एक कफ सिरप की वजह से और मासूम बच्चों की जान जाए।